Please. Like this in front of the whole media. Actually, yeah, this is the first time I'm here in front of the media. And nervous, excited, both actually, because, you know, I'm really hoping that, you know, everyone loves my trailer.
How was it, Priyanka Chopra, Salman Khan, Shah Rukh Khan, Kapil Sharma? Everybody's already talking about you everywhere. Sab Mustafa, Mustafa chal raha hai. Kya ho raha hai? Firstly, you know, I couldn't be blessed that I have my dad Abbas and my uncle Mustan to be launching me. And apart from that, Mr. Salman Khan and Shah Rukh Khan, sir, I mean Priyanka Chopra, they tweeted about my film and everything. I think इससे बड़ा और कुछ नहीं हो सकता है. So I think I'm really blessed. कपिल शर्मा ने जो tweet किया था मेरा poster, जी. I think उससे अच्छा तो कुछ हो ही नहीं सकता है. So I'm really blessed and I'm really happy कि support किया मुझे. इतने सारे लोगों के support के बावजूद, I'm sorry, I'm going to take one more question here. इतने सारे लोगों के support के बावजूद, I've heard it was not that easy. आपको audition वगैरह देना पड़ा था, एकदम scrutinizing हुई थी, and that's how you got the role. So it was not a cake walk for you. Please tell me. बिल्कुल. Actually, पता है क्या हुआ था? मैं जब film आई थी, जब film बन रही थी, so I was assisting on this film. तो हुआ क्या? फिल्म असिस्ट करते करते ये लोग बाकी एक्टर्स के बारे में सोच रहे थे. सो माय ब्रदर ही सजेस्टेड डैड दैट व्हाई आर वी लुकिंग फॉर अदर एक्टर्स, व्हाई कांट वी जस्ट कास्ट मुस्तफा. फॉर देम आल्सो इट वाज वेरी डिफिकल्ट कि अच्छा मुस्तफा को अचानक कैसे बोल देंगे. तो मुझे ऑडिशन देना पड़ा. मैंने मशीन की स्क्रिप्ट इनको पूरी एक्ट आउट करके नरेट की. उसके बाद इन्होंने मुझे कहा कि अच्छा मुस्तफा अब तू कर रहा है फिल्म. So that was the whole thing, and I had to go through all these things. So yeah. So ऐसा होता नहीं था कि डाइनिंग टेबल पे बैठ के पापा बेटे को भूल गया, प्यार नहीं बचा. नहीं, actually कभी ऐसा हुआ नहीं. And the best part is that film set पर भी ऐसा father and son का कोई connection था ही नहीं. Wow, it was only it was very professional. It was just a director and an actor. क्या बात है? Connection की वैसे जहाँ तक बात है, अभी हमारे stage पे action आ चुके हैं, romance को भी बुला लेते हैं. जी बिल्कुल बिल्कुल. So ladies and gentlemen, can we please clap and invite on stage Kiara Advani? जोरदार तालियाँ हो जाए for Kiara Advani. The very beautiful, the ravishing, the gorgeous Kiara Advani. All right. Can we have one more mic on stage, please? All right. Till the time you're getting that mic, I'll just transfer this mic. So nice to have you on stage Thank with you me. So main aise kyun kabab mein haddi dikh rahi hu, I think. Hello. Yes, hello. Please. Yeah. Before the photographers start telling me, I've learned my lesson. All right. Kiara, abhi Dhoni mein sab logon ne dekha, pasand kiya. Now with Abbas bhai, Mastan bhai, how was the experience? Asa thrill, real suspense? Kaisa tha? Aapne bhi kuch do char mukke mukke mare kya? नहीं आपको उसके लिए तो 17th मार्च को आना पड़ेगा इस फिल्म को देखने के लिए. जी. But first I just want to thank everyone over here, all the members of the media for supporting us and coming to unveil this trailer with us. It's a very very special day for us. Mustafa's absolutely, being launched. Absolutely. I'm really excited because I'm finally an Abbas Mastan heroine. Wow. Which was a dream come true. So here we are in front of you. तो जोरदार तालियां हो जाए once again for Mustafa and of course thank you so much everyone, thank you so much the very gorgeous Kiara Advani. I would request you to please take seat so that we can launch the trailer also in front of the esteemed media members. Backdrop को हम पीछे लेंगे and yeah. Wonderful. The only thing that I think I'm going to remember out of this is कि अगले second क्या था ना. Yeah, it's on. Hello. जो शुरुआत में एक डायलॉग था कि मैं ब्रेक पे पैर नहीं रखता, वो वाला हो जाए, आई थिंक होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए. फुल फील में. मैं ब्रेक पर पाँव नहीं रखता क्योंकि मुझे मौत से डर नहीं लगता. हाय, मौत तो यहाँ पे हमारी हो रही है. कर क्या रहे हैं? अच्छा ये बताइए क्या रहा, लोग यूजुअली मूवीज में, हम बॉलीवुड मूवीज में लड़कियां जो हैं वो गुस्से में थप्पड़ मारती हैं, आपने प्यार में थप्पड़ मारा है नहीं उस गाने में? क्या क्या था वो, ऐसा फट करके उस तरफ मुंह फट, क्या था वो? प्यारी से था. प्यारी से थोड़ा ज्यादा लग गया था. हो जाए आज. ओके, इसी के साथ मैं स्टेज पे बुलाना. ये शूट के दौरान कितनी बार हुआ था? वंस मोर. कितनी बार खा लिया थप्पड़ आपने ऑलरेडी? मैंने दो तीन बार खाया था लेकिन एक बार मुझे बहुत ज्यादा लगा था. दे दो. इसी के साथ
अपने स्टेज पे बुलाना चाहूंगी, जोरदार तालियां होनी चाहिए अब्बास भाई एंड मस्तान भाई को, द डायरेक्टर्स ऑफ द वंडरफुल फिल्म मशीन लॉन्चिंग मुस्तफा दिस आफ्टरनून. विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट सर, कैन वी हैव यू ऑन स्टेज प्लीज, अब्बास भाई, मस्तान भाई. थैंक यू वेरी मच. पूरी मीडिया और जो हमारे सपोर्टर्स आए हुए सबके लिए बहुत बहुत शुक्रिया एंड थैंक यू वेरी वेरी मच. सर मैं आप दोनों से पूछना चाहूंगी, आज का ये दिन इतना स्पेशल है, प्रियंका चोपड़ा या फिर शिल्पा शेट्टी या प्रीति जिंटा, इतने सारे न्यू कमर्स को आप लेकर के आए थे और बड़ा बड़ा स्टार बना दिया, लॉन्च किया था, क्या कभी आपने सोचा था ऐसा कि आप मुस्तफा को भी एक दिन यूं ही ऐसे लॉन्च करेंगे? नहीं नहीं, हमने ऐसा सोचा नहीं था. ही वॉज इंटरेस्टेड इन एक्टिंग, तो उसने कहा था कि मैं मुझे एक्टिंग करनी है, तो हमने ऐसा कोई गौर नहीं किया था. हमने बोला अपने स्ट्रगल करेगा अपना कर लेगा जी. तो मीन वाइल ही वॉज असिस्टिंग अस इन लास्ट थ्री फिल्म्स, प्लेयर्स, रेस टू एंड किस किस को प्यार करूं. तो ये स्क्रिप्ट भी लिखी जा रही थी, जब फाइनल स्क्रिप्ट कंप्लीट हुई तब तक हमने सोचा नहीं था. हमने तो सोचा था कि और एक्टर लेंगे. हाँ, तो जब स्क्रिप्ट कंप्लीट हुई हमारी, जब फाइनल स्क्रिप्ट हुई तो वी यूज टू टेक नरेशन, जैसे राइटर नरेशन देते हैं वैसा. तो हम लोग डायरेक्शन डिपार्टमेंट से भी नरेशन लेते हैं अगर फुर्सत में बैठे तो. हाँ, स्क्रिप्ट नरेशन कभी भी फुर्सत मिली ऐसा बोले तो कम ऑन रीड दिस स्क्रिप्ट. तो हमने मुस्तफा जब रीडिंग करता ना, तो हमने उसको वहीं देखा कि ही यूज्ड टू इनेक्ट एंड परफॉर्म. इमोशंस आते थे पढ़ते हुए, इमोशंस आते थे एंड कौन से सीन में कैसे डायलॉग बोलना, कैसे बोलना, ह्यूमर है तो ह्यूमर, रोमांटिक है, ड्रामा है, ये हमको तो लगा था कि अच्छा ये कैन डू. एंड वंस एक दिन रात को हम लोग कुछ 12-1 बजे घर पे आए, तो मुस्तफा का यंगर ब्रदर यानी मेरे ब्रदर हुसैन वर्मा वाला का बेटा हुसैनुल, उसने हम लोग से कहा कि वाई नॉट मुस्तफा इन मशीन. तो हम लोग ने शौक खा के पहले तो रिएक्ट ही नहीं किया दोनों ने, हमने तीनों ने भाई भाइयों ने हमने बोला कि लेटेस्ट थिंग फॉर, अभी मुस्तफा को कुछ बोलना नहीं, मतलब मालूम है उस मुस्तफा को, बोला नहीं मैंने आपको सजेस्ट किया. तो हमने एक हफ्ता तो पहले सोचने में लिया, उसके बाद हमने कहा कि मुस्तफा से कहा कि अच्छा मुस्तफा एक बार रीडिंग फिर कर देना जी स्क्रिप्ट. तो उसने वैसे ही वापस इनेक्ट कर, तो हमने वो परसेप्शन से अभी देखा. अच्छा. कि अगर इसको लिया जाए तो कैसा रहेगा. तो फिर हमने उसको ओके बोला और बोला कि नाउ यू हैव टू गिव ऑडिशन ऑल्सो. अच्छा एक बात मैं बताऊँ कि हम लोग ने आज तक जितनी फिल्में बनाई आज तक किसी का ऑडिशन नहीं लिया इस फिल्म में, क्योंकि मुस्तफा था तो जबरदस्ती किया अपना. हाँ नहीं नहीं, हमको हम लोग को खुद को भी कॉन्फिडेंस होना चाहिए, ऐसा नहीं हमारा बेटा है तो ऐसे ही उनको लॉन्च करें. लेकिन एक सवाल जो मेरे दिमाग में आता है, ओके दिस इज लाइक ये सबके दिमाग में आ रहा होगा, अपने खुद के ऐसा बच्चे को एक्ट कराते समय उससे से रोमांटिक सीन्स कराना वियर्ड नहीं हो रहा था? हम लोग कई वीडियो सीन से बहुत दूर बैठ जाते थे ताकि लोग दूर बैठ जाते थे. करने दो हो रहा है, चलने दो. Alright, ladies and gentlemen, Abbas bhai, Mastan bhai, इसी के साथ मैं बुलाना चाहूंगी स्टेज पे द प्रोड्यूसर ऑफ द फिल्म मिस्टर हरीश पटेल फ्रॉम AD Films. सर कैन वी हैव यू ऑन स्टेज प्लीज. सर आपसे जानना चाहेंगे कैसा लगा आपको हमारे मुस्तफा को देख करके और हाउ डिड यू फील अबाउट इट? बहुत ही अच्छा. व्हाट्स द कॉन्फिडेंस लाइक? जबरदस्त कॉन्फिडेंट. अच्छा. हाँ मतलब अब्बास भाई की और मस्तान भाई की चॉइस एकदम परफेक्ट थी. क्या बात है, बहुत ही बढ़िया. थैंक यू सो मच. थैंक यू. मगर एक बात बता दूं कि ये हरीश पटेल जो है, हमने गुजराती पिक्चर की थी जो हम लोग को एज ए ब्रेक दिया था अपना गोविंद भाई पटेल जी, जो हम लोग को अब्बास मस्तान बनाया उन्होंने. अच्छा. क्योंकि मैं अलग डायरेक्टर बनने वाला था, मस्तान अलग डायरेक्शन करने वाला था, तो उन्होंने कहा कि आप लोग दोनों भाई हो, आप लोग में ईगो नहीं होगा और आप लोग पिक्चर साथ में मिलकर डायरेक्ट कीजिए. तो इनके हरीश के फादर ने हमको फर्स्ट ब्रेक दिया था और आज भी अच्छा ऐसा मौका आया कि वो भी हमारे साथ में प्रोड्यूसर हैं. पूरा सर्कल ऑफ लाइफ पूरा हो गया है. आपकी शुरुआत कराई अब मुस्तफा की शुरुआत करा रहे हैं, क्या बात है. दैट्स अ लकी चार्म. लॉन्च हो रहा है इसमें. दैट्स अ लकी चार्म. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया.
Thank you so much for being here. And last but not the least, main bulana chahungi stage pe us shakhs ko who has made this film possible. The presenter of the film, Mr. Jayanti Lal Gadaji from Pen Films. Sir, can we have you on stage, please? सर इतनी सारी आपने इसके पहले जो फिल्में हैं जो बनाई हैं कहानी कहानी थी इसके बाद में ये थ्रिलर कैसा था हाउ वाज द डिसीजन लाइक एंड दैट टू लॉन्च अ न्यू कमर कैसा था डिसीजन कैसे सोचा आपने नहीं पहले तो थैंक यू सबको इधर आने के लिए और ये फिल्म का डिसीजन वैसे तो अब्बास भाई और मुस्तान भाई हम लोग रोज मेरी ऑफिस और उनकी ऑफिस सामने हैं रोज मिलते हैं हम लोग तो जब उन्होंने बोला कि ये फिल्म कर रहे हैं तो हम पहले दिन से बोर्ड पे थे उसके बाद सब कहानी बनी पहले तो ये फिल्म उस बोर्ड पे थी क्या बात है ओके सो हाउ एक्साइटेड आर यू अब कैसा होने वाला है ये 17 मार्च कैसी होने वाली है बहुत ही बढ़िया होने वाली है नींदें उड़ी हुई है कि नहीं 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 ये बहुत बढ़िया होने वाली है और ये थ्रिलर एक्शन फिल्म है जो किस्मत से हमारी अभी चार फिल्में एक्शन थ्रिलर आ गई शिवाय सिंघम 3 कमांडो और मशीन चारों हिट है चारों हिट है माय ड्यू चारों हिट है दैट वाज वन हेल ऑफ अ कमेंट थैंक यू सो मच सर आई वुड लाइक ऑल ऑफ यू टू प्लीज टेक योर सीट्स सो दैट वी कैन स्टार्ट द क्यू एंड ए सेशन विद द मीडिया सो ओवर टू यू ऑल यू पीपल आई एम श्योर कई सारे सवाल हैं जो कि गोते खा रहे हैं बुलबुला के उठ रहे हैं सो लेट आउट ऑल दोज बबलिंग क्वेश्चंस We have Mustafa and Kiara and the whole cast and crew of the film Machine. Over to you guys. And let's please stick to the film. Hi Abbas sir, hi Mustan sir, towards your right over here. Sir, you know, this is not the first time you are launching someone in a film, but this time it is your own son. So how do you plan to market the film for a month long? How do you plan the promotional campaign from here on? Mr. Jayanti Bhai and Harish are looking after it, and they are our guys trigger happy. They are planning all the things, and because they are professional, and they'll look after it. Hum log sirf direction, we are technical people, and let them do as they are fantastic, and let them do whatever good for the film. और हमें पता है कि जो हमारी first हमारे बेटे को launch कर रहे हैं, तो जब भी हम लोग को हरीश पटेल मिलते हैं या जयंती में मिलते हैं उन लोग ऐसा ही बोलते हैं कि अपना बेटा लॉन्च हो रहा है तो ये हम लोग को बहुत अच्छा लगा इट्स वेरी पॉजिटिव एंड सर यू नो आपने कॉमेडीज भी बनाई है थ्रिलर्स तो आपका फेवरेट जॉनर कौन सा है आपको ज्यादा मजा कौन से इसमें आता है देखो फिल्म मेकिंग में तो हर है अपना जो हम स्क्रिप्ट सिलेक्ट करते हैं तो हर फिल्म पैशन और डेडिकेशन से बनाते हैं लेकिन हमारा जॉनर तो हम लोग को अच्छा लगता है ऑफ कोर्स थ्रिलर जिसके लिए हम लोग जाने जाते हैं और वी लाइक टू मेक थ्रिलर्स सो दिस इज आल्सो अ रोमांटिक थ्रिलर हेलो हाय दिस इज रवि कुमार फ्रॉम न्यूज़ हेल्पलाइन मेरा सवाल मुस्तफा आपसे है अब्बास भाई और मस्तान भाई ये बता रहे थे कि जब कभी भी आप नरेट कर रहे थे स्क्रिप्ट को तो आप इनएक्ट कर रहे थे जी जाहिर सी बात है एक्टिंग का कीड़ा आपके अंदर होगा ही तो ये कब से ये हुआ एक्टिंग का रुझान आपका एक्चुअली क्या था मैं हमेशा से डायरेक्शन में था पहले से तो मैं जब इनको असिस्ट करता था जब इनको मैं सीन सुनाता था जब कभी राइटर नहीं होते थे या फिर कभी एक्टर्स को कभी सीन सुनाना होता था सेट पर जाकर तो मैं इनसे एक बार पहले इनैक्ट करके मैं इनको दिखाता था कि अच्छा ये सीन इस तरीके से करेंगे या इस तरीके से करेंगे या इस तरीके से भी हो सकता है तो आपको कौन सा चाहिए तो मैं जाके एक्टर को बताऊँ So that's how I got into it, and you know, direction to bhi hai mere andar, but you know, acting jabhi jabhi slowly I started liking because main bahut sare characters play kar sakta hu, main different tarike se main act out kar sakta hu har ek scene. So that's your answer. Okay, jab Abbas bhai aur Mastan bhai ne kaha ki aap is film ke liye final ho chuke hain, us waqt aapka kya reaction tha? Aapke dimag mein kya chal raha tha?
एक्चुअली मेरे लिए एक शौक था क्योंकि मुझे बताया नहीं गया था. ऑनेस्टली हुआ कैसा था कि मुझे रैंडमली एक बार बुलाया कि अच्छा मुस्तफ़ा ऑफिस आ, आज राइटर आया नहीं है तो तू हम लोग को स्क्रिप्ट सुना दे. मैंने अच्छा ओके मैं आ जाता हूँ. एंड देन यू नो मैंने फुल स्क्रिप्ट नरेट किया एक्ट आउट करके. सब लोग बैठे हुए थे, द होल डायरेक्शन टीम वॉज देयर. मैं जब एक्ट आउट किया ना सो दे जस्ट लुक्ड एट मी एंड सेड मुस्तफ़ा यू आर डूइंग दिस फिल्म. आई वाज लाइक ओके आई जस्ट कुडंट रिएक्ट. आई वाज शॉक्ड बट आई वाज वेरी हैप्पी बिकॉज स्क्रिप्ट ऐसी है. ये स्क्रिप्ट ऐसी है कि यू नो मेरे लिए बहुत चैलेंजिंग था और ऐसी बहुत कम बनती है स्क्रिप्ट ऐसी, तो मैं बहुत खुश था. ओके अगला सवाल मेरा अब्बास भाई और मस्तान भाई आप दोनों से है. जी हमने देखा है वन टाइम वंडर टू टाइम वंडर को लॉन्च होते हुए और कुछ ही दिनों में वो खो जाते हैं कहीं ना कहीं. लेकिन आप ऐसे डायरेक्टर हैं, ऐसे प्रोड्यूसर हैं जिन्हें आप लॉन्च करते हैं वो लंबी रेस का घोड़ा होता है, सुपरस्टार बन जाता है. मुस्तफ़ा को लेकर आप कितने कॉन्फिडेंट हैं और क्या उम्मीदें रख रहे हैं? देखिए हम लोग हमारा काम कर लेते हैं. जितने भी एक्टरों के साथ काम किया है हम लोग हमारा 100% काम करते हैं. फिर बाकी उनके तकदीर के ऊपर छोड़ देते हैं, उनके लक के ऊपर. हम लोग ने सबके साथ ऐसे ही काम किया है. ये पिक्चर भी ऐसे ही बनाई जैसे सबके लिए पिक्चर बनाते हैं. इसके अंदर कोई ऐसा स्पेशल हम लोग ने एक्स्ट्रा एनर्जी डाली नहीं हमने. तो क्या है कि ऊपर वाले के हाथ में है, ऑडियंस के हाथ में है, वो उनको आगे लेके आता है और बच्चे लोग कैसे आगे चलते हैं वो उनके हाथ में है. फिर मुस्तफ़ा आपका पसंदीदा सितारा कौन है बॉलीवुड में? एक्चुअली मैं मुझे तो सारे एक्टर्स अच्छे लगते हैं ऑब्वियसली, क्योंकि मैं उनकी फिल्में देखते आया हूँ और सारी मैं बहुत लाइक करता हूँ. लेकिन मैं स्पेशली कहूँगा क्योंकि मिस्टर शाहरुख खान को मैं यू नो बचपन से उनकी पिक्चरें मैं देखते आया हूँ और वो जो तरीके से जो एनर्जी अंदर डालते हैं एक्टिंग में, भले वो रोमांस हो या कोई भी सीन हो, तो वो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है. Mustafa here, towards your right. Sorry. Yeah. Yeah, hi. Mustafa, was it a conscious decision on your part to make your debut with your dad and father? Sorry, dad and uncle. Actually, the thing is that, you know, the script was as such that, you know, I couldn't, you know, when I was assisting them, na, so that time only, you know, this, you know, when we were working on the script, the script was so good, somewhere I felt that, you know, I wish I could do this film. But I couldn't tell them, obviously. So, yeah, I think it was a very good decision, though. Also, you've assisted them, you know, in some of the movies. Can you share some anecdotes of, you know, working behind the scenes? Well, the thing is that, you know, when you are assisting them, you have to be there. The best part is, you know, when you are any of the ADs from the associate to the last AD, they all are included from the script level. They all are included from the script level till the, you know, the film releases. So everyone knows every single thing. So when you are, you know, when you are on set, when you're assisting, the script is in your mind, in your body. So, you know, whenever someone asks you about anything, you are so, you know, quick about it that, you know everything. Every single thing. The homework they do is just amazing because, you know, when on set, they don't have to worry about anything because even the cameraman knows that, you know, this is a shot and this is the next shot. So this is what we have to do after that. So I think that is the best part about them. The homework they do is just amazing. Well, when, you know, जब हम लोगों ने जब स्क्रिप्ट बनाई थी एंड यू नो वी वर लुकिंग आउट फॉर यू नो टाइटल्स ऑब्वियसली, बट देन यू नो व्हेन ड्यूरिंग द लास्ट 15-20 मिनट्स ऑफ द फिल्म यू नो व्हेन यू सी समथिंग इन द फिल्म दोज लास्ट 15-20 मिनट्स यू विल कम टू नो व्हाई वी चोज दिस टाइटल मशीन बिकॉज इट गोज एग्जैक्टली विथ इट. So that was the only reason. It was a very tough, you know, decision to, you know, keep a name, to find a title. And I think Machine was the most suitable one. Mustafa, here. Sorry.
You know, previously when Arjun and Varun have debuted in the films, and they have always gone on record saying that they didn't want to debut with their filmmaker father's banner or, you know, under their... Did that thought ever come to your mind when you decided to become an actor? No, never. Actually, the thing is that, you know, like I said, that, you know, the script was so good that, you know, that thought did not come in my mind that it's my dad and, you know, if I have to, you know, be launched by them or anything. So I think it wasn't that difficult for me. No, but do you think it would have been better had you proved yourself with some other filmmaker and then done a film with your, you know, family? I don't think so. Right now, I'm very happy what with, you know, what reactions and everything what we got and, you know, what the film has come out, the way it has come out. And I'm very happy about it. So I don't think so. And Kiara, you know, there's so much of action which we can see him doing in the film. Will we get to see you doing a lot of action stunts as well? Yes, you will. But I can just say one thing, that being an Abbas Mastan film, if you see any of their films, they've always given their heroines equal roles to the men, to the male protagonist. They've never made them submissive in any way. So that was what was really exciting for me, and that's why I always wanted to be an Abbas Mastan heroine. So you'll definitely see me doing some stunts. You guys are recreating the Mohra number. How was it shooting, and are you aware that will be compared to the original? Okay, so yeah, we still have to shoot that song, and we are very excited. The thing is that, you know, the song shouldn't be compared because it's very difficult to be in Akshay sir's shoes, as you all know. So, you know, it's just a small tribute to them, and that's the way it should be. Most definitely. I think the first people we want, whose acceptance we want is Akshay sir and Raveena ma'am. So the first thing we'll do is probably show it to them. And I think so. Yeah, Akshay ko knowledge mein hai ye ki hum log gana kar rahe hain. And Akshay is very happy. Aur ye gana jo hum log shoot karke sabse pehle Akshay Kumar ko dikhayenge. Aur unka blessing chahiye. Hamara to khiladi hai, wo hero. Usne bola, sir, aapke liye, Mustafa ke liye, till 17 tak main kuch bhi karne ke liye ready hu aur ye gana dikhaoge aur gana mere haath se hi launch hoga. Hi Kiara, aapne isme gana bhi gaya movie mein aapne gana bhi gaya hai is film mein? Ji nahi, maine koi gana nahi gaya hai. Okay, to aap to trained singer hai, to kuch singing mein haath azmane ka kuch irada hai? Main trained singer bhi nahi hu. Actually pata hai, bahut acha gaati hai. Actually, बहुत अच्छा गाती है, लेकिन इसके अंदर कोई मौका नहीं मिला, लेकिन अभी गा सकती है कुछ भी. और मुस्तफा, इसमें आप रेसिंग कार चलाते भी दिख रहे थे, उसके लिए कुछ खास आपने प्रिपरेशन वगैरह भी की थी? बिल्कुल, एक्चुअली हम लोग ने साथ में प्रिपेयर किया था, बिकॉज़ इट्स नॉट वेरी इजी टू ड्राइव दोस कार्स, इट्स वेरी डिफिकल्ट. एंड हम लोग ने 2 हफ्ते पहले फुल ट्रेनिंग की थी गाड़ी के अंदर बैठ के, हाउ द कार, यू नो, हाउ द गियर बॉक्स इज एंड एवरीथिंग. तो काफी टफ था एंड बहुत ही मजा आया, बहुत अच्छा लगा. और कियारा, आपके लिए सबसे चैलेंजिंग इस रोल में क्या रहा? When you see the film, you'll know. I think it is a tough character. There's a lot of emotion in there. Also, I think physically it was also a little daunting. Like he said, we had, you know, the whole car racing bit, as well as there's a lot in the film. I think that's even what the trailer shows you, you know, you're seeing a lot that's going on. So overall, but the beauty is that when you work with Abbas Mastan sir, they don't let you feel any of that. So it just went off really smoothly. Aap kuch gungunaa ke sunana chahenge? Aapki badi tareef bhi ho rahi thi. Come on. Gaana bagair chhodenge nahi. So I'll listen. Firstly, I have to tell you that I'm down with the flu also. So spare me, I'm not even a trained singer, but for you I'll sing itna tumhe. इतना तुम्हें चाहना है ना सोच सकोगे किस हद तक जाना है ना सोच सकोगे. Very good. Day after से shooting शुरू हुई इसकी, and boss को कर रहा है गाना. And मैं एक चीज बोलना भूल गया कि हम लोग एक film बनाते हैं ना, तो we believe in teamwork.
जो हमारी टीम, जो डीओपी, जो हमारा ड्रेस डिजाइनर, वो भी हम लोग सबको मानते हैं कि हम लोग एक हमारी टीम के साथ चलते हैं, ओनली नॉट डायरेक्टर, हम लोग सब पूरा काम करते हैं, समझे ना? नहीं, वी आर डेफिनेटली वी आर थैंकफुल टू आवर एंटायर टीम, बिकॉज इंडिविजुअल आदमी कोई फिल्म नहीं बना सकता है, इट्स एंटायर टीम वर्क वो मेक जो फिल्म बना सकते हैं, जैसे हमारे राइटर है, डीओपी है, हमारी टेक्निक है, हमारा डायरेक्शन डिपार्टमेंट, एंटायर क्रू, डिजाइनर, फैशन डिजाइन जो हमारे जो फिल्म डिजाइन की है, एवरीवन। बहुत छोटे थे उस वक्त, बोले बोलने दो उनको। हाँ सॉरी, बहुत मेमोरीज रही है, हम लोग बहुत छोटे थे तब जब पापा के साथ इन लोगों ने डायरेक्शन किया था, तब मतलब इनकी मेमोरी का तो मतलब पूरी किताब लिखूं तो कम पड़ेगी, इतनी मेमोरी है, बहुत है। हेलो, हाय, नहीं इनके लिए उनके डैडी हमको ये बोला करते थे, जो आपने कहा कि जो इनको शायद ध्यान नहीं होगा, इनके डैडी ये बोला करते थे गोविंद भाई पटेल के, मेरा पहला वो जो बड़ा बेटा है वो समझू है, ये है वो है, छोटा बेटा है वो अच्छा है, बीच वाला बेटा मेरा हरीश है ना, जरा आप लोग थोड़ा समझा ना, बराबर इंटरेस्ट से काम वाम करे कुछ भी, ऐसा ऐसा थोड़ा। एक ही लड़का है जो काम में ध्यान नहीं देता, काम में ध्यान, लेकिन आज देखो तो सबसे काम में आगे से आगे ये है। He is also a distributor since last 14-15 years. He is, they are exhibitors as well as all India distributors also. अच्छा इस पिक्चर में और हम लोग ने जो मॉर्निंग में जॉर्जिया में जो हम लोग ने शूटिंग की, जब मॉर्निंग में अर्ली मॉर्निंग लोग मुस्तफ़ा क्यारा हमारी टीम पूरे जितने और जो हमारे आर्टिस्ट है ईशान काला डेनिश सब लोग सुबह अर्ली उठ के इतने फ्रेश होके इतना जोर से काम करते थे। एंड मैं बताऊं कि इन लोग ने जो सॉन्ग किए तो सॉन्ग्स के अंदर इतना अच्छा, इन लोग ने मीन्स एक एक मोमेंट एक एक बार पूरा कर लेते थे, तो वी आर वेरी हैप्पी जो हमको एक्ट्रेस भी वैसे मिल गए, मुस्तफा के साथ में हमको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी नहीं पड़ी। हेलो, लास्ट टू क्वेश्चंस प्लीज। मुस्तफा, हाय, या वेयर आर यू सर? इधर इधर। हेलो, या सर, मेरा सवाल आपसे है कि फिल्म का एक जो डायलॉग है जो आप कहते हैं कि ब्रेक में मैं पैर नहीं रखता, तो इस डायलॉग को लेके, क्योंकि आप यूथ हैं इसलिए सवाल बहुत जरूरी है, इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आजकल हमारे देश के अंदर तो रैश ड्राइविंग की वजह से लोगों की बहुत मौत होती है, तो आप किस तरह का मैसेज आप दे रहे हैं फिल्म के द्वारा, ये सवाल आपसे। कैसा सवाल? हाँ। अच्छा ठीक है, मैं बताता हूँ, देखो क्या है ना, जॉर्जिया में ट्रैफिक देखो, नहीं थी। अगर आप रास्ते नहीं, मैं सिर्फ जॉर्जिया में ट्रैफिक नहीं थी, जॉर्जिया में शूटिंग जॉर्जिया में हुई ना, जॉर्जिया की लैंड जो है ना वो अपने हिंदुस्तान के लैंड के जितनी इतनी बड़ी लैंड है, लेकिन वहाँ पूरी आबादी 30 लाख है जो हमारी सिर्फ अंधेरी की है। मुझे आज जवाब आपसे चाहिए क्योंकि आप यूथ हैं। ठीक है, तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये फिल्म से रिलेटेड है, ना कि आप सड़क पे चलाते चलाते ब्रेक पर पाँव मत रखना, ऐसे मत करना प्लीज, कभी भी मत करना, लेकिन ये एक रेसिंग ट्रैक पे है, ये रेसिंग ट्रैक पे है तो ये उससे रिलेटेड है, इसलिए मैंने वो डायलॉग बोला है। आपने बहुत सारी फिल्मों में अब्बास सर, मुस्तान सर को किया है असिस्ट, तो कुछ यादें शेयर करेंगे शाहरुख के साथ या फिर प्रीति या फिर जो भी आप जो भी स्टार्स की? जब शाहरुख सर के साथ काम कर रहे थे मैं बहुत छोटा था, मुझे याद भी नहीं है एक्चुअली, मैं बहुत छोटा था एक्चुअली, मुझे तो याद भी नहीं, लेकिन मैं कभी सेट पे एक ही बार गया हूँ, लेकिन मुझे इतना याद है, मैं आपको बताता हूँ कि दरार फिल्म आई थी और जब मैं फिल्म देखने के बाद में जब बाहर आया था, मैं 4 दिन तक स्कूल नहीं जा पाया था क्योंकि मैं इतना डर गया था अरबाज सर से, और जब मैं उनको मिला था अरबाज सर से, मैं उनके पास नहीं जा पा रहा था। सो दैट इज वन ऑफ द यू नो मेमोरीज आई हैव। ये छोटे थे इन लोग, मुस्तफा उनके ब्रदर सब छोटे थे, बट राइट नाउ इफ यू वांट टू नो अबाउट राइट नाउ, या रेस प्ले,
So I started assisting them from Players Race 2, and then I did Kapil Sharma's film Kis Kis Ko Pyar Karo. And it's not very easy working with them. It's very difficult because you have to be there 24/7. They work 7 days a week, so even on Sundays you have to work. So for me it was very difficult, but you learn so much. You learn a lot because, you know, whenever you go out or, you know, whenever you want to, write your own script or work somewhere, it becomes very easy for you. So, you know, that was the best part. In logo ke sath acha sa in log naye naye aaye the to Mustafa Zainul in log sab saath mein kaam kar rahe the jo main bataun wo jo shayad to kya hai ke Kapil ke sath kaam karte hue dialogue dena Sonam ke sath प्लेयर्स में सोनम दी अभिषेक बच्चन तो अभिषेक बच्चन इसका अच्छे रैपर को हो गए थे इन लोग शाम को जाते थे दीपिका ये जॉन सैफ अली खान एंड जैकलिन तो क्या है कि ये ऐसे इन लोग मिलजुल गए थे तो वैसे ऐसे नहीं हमारे वजह से लेकिन इन लोग एक्टर्स तो ऐसे मिलजुल गए थे कि इन लोग को ऐसा कभी फील नहीं हुआ कभी डायलॉग देना कभी ये करना वो करना तो बहुत कंफर्ट लोग फील कर रहे थे क्योंकि एक्टर्स सब बहुत अच्छे थे ऐसे नहीं कि हमारा बेटा था तो बहुत ज़्यादा उनको कोई रिस्पेक्ट मिलती थी या हम लोग हमारे कभी भी घर वाले से ज़्यादा हम लोग शूटिंग में भी हम लोग मुस्तफा से बहुत दूर रहते थे ऐसा नहीं कि कुछ ज़्यादा एक्चुअली शूटिंग में मैं बताना चाहूँगा आप सब लोग कि शूटिंग में कभी मैंने आज तक मतलब इतने दिन हम लोग ने जॉर्जिया में शूट किया था मैं इनको सिर्फ सेट पर ही मिला हूँ हम लोग का फादर एंड सन का बॉन्डिंग कभी हुआ ही नहीं तो पैकअप के बाद मैं कभी इनके रूम में गया नहीं और सुबह इनको कभी मैं मिला नहीं मैं इनको सेट पर मिलता था पैकअप के बाद हम लोग थैंक यू बोल के निकल जाते थे अपने अपने रूम में सो दैट वाज द ओनली थिंग सो कंफर्ट लेवल वाइज तो बिल्कुल 1% भी नहीं था क्योंकि हम लोग राज साहब के कभी ऋषि भाई के साथ हमने काम किया है दरार पीछे में वो कहा करते थे मेरे डैडी बोलते थे राज साहब कि आप लोग अपने आप से जाइए कैसे भी जाइए कहाँ भी जाइए कोई हम मेरे तरफ से फैसिलिटीज़ नहीं आप अपने आप से स्टैंडिंग कीजिए तो हम चाहते हैं कि जो घर का बच्चा है मुस्तफा अपने आप से स्टैंडिंग करे इंडस्ट्री को फेस करे सबके ब्लेसिंग्स ले और हमने जितना अच्छा काम किया है हमारी गुडविल है तो सब लोग को भी सपोर्ट कर रहे हैं हम लोग को इसलिए सपोर्ट करें कि भाई आपका बेटा लॉन्च हो रहा है आपकी ये फिल्म से क्या एक्सपेक्टेशन है व्हेन इट कम्स टू बॉक्स ऑफिस कलेक्शन बॉक्स ऑफिस एक अलग चीज़ है और एक्सपेक्टेशन मेरी बहुत अच्छी है कि अब्बास भाई का बेटा लॉन्च हो रहा है मुस्तफ़ा और ये इनका जो जोनर है अब्बास भाई का वैसे मैंने तो इनको सजेस्ट किया था कि ये बाजीगर टाइटल है लेकिन अब्बास भाई इतना बड़ा बोझ देना नहीं चाह रहे थे इस फिल्म को तो आप समझ सकते हैं कि ये फिल्म में कितना दम होगा कि अब्बास भाई जरा भी मतलब अपने बेटे के लिए कॉम्प्रोमाइज़ करने को तैयार नहीं है कि इतना बड़ा टाइटल इसको दें इसलिए मशीन टाइटल दिया और मुझे मालूम है कि हमने जब भी जुड़े हैं बहुत सारे पार्ट बने हैं तो इसके भी बहुत सारे पार्ट बनेंगे What appealed you to the script? आपको क्या पसंद आया और आपका क्या expectation है ये फिल्म से? नहीं expectation तो बहुत ही अच्छा ही है picture भी बहुत अच्छी बनी है और मेरे हिसाब से मुस्तफ़ा भी mind blowing काम किया है पूरे picture में दोनों ने कायरा मुस्तफ़ा और अब्बास मस्तान सर का तो thriller का master ही उनकी तो उनमें तो कुछ बोलने की जरूरत ही नहीं तो मतलब हर एंगल से picture पूरी तरह से बहुत ही अच्छी बनी Thank you so much for the questions, all you lovely media members. Let's have a photo op with all the wonderful people. Sir, yes, thank you very much. Kursiyan le lijiye so that we have like a lovely picture. Thank you. Just a minute. Let's clear the stage off so that we can get a better picture.
मोबाइल हो गया मोबाइल ले जाओ जा हम भी Thank you so much. Thank you. Sure.